तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय 5th व्लॉग। तो उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। तो आज है मेरा 5th व्लॉग। तो अब से रेगुलर इंशाल्लाह व्लॉग्स आ रहे हैं। तो आज मेरा 5th व्लॉग है। तो अभी शाम के हो रहे हैं 4:30। मैंने हाथ धोकर रेडी वगैरह हो गया, व्लॉग अपलोड कर दिया है। तो फिर मैं सुबह के इसलिए स्टार्ट नहीं किया, सुबह का कुछ भी नहीं हुआ था। आज संडे है, देखते क्या करते हैं आज। तो आज शायद से साइकिल भी ठीक करवाने जाएं। तो इसमें सबसे पहले इसका ये चीज़ उतार लो, क्या तो लोग ये भी उतार लेते हैं। शायद से ठीक करवाने जाएं। निकल आ गया भाई, इसको यहाँ से डाल के जी निकल आया। ध्यान करते हैं, ये भी पूरा खोल देते हैं। इसका ना मैं बाहर निकाल लूँगा। ये खुल गया, ये भी गया। अब देखते हैं पैडलिंग होती है, चलती है। नो, जाम ही है पड़ा हुआ, नहीं हो रही। अटका हुआ अभी तक ना, नहीं हो रही है। इसको ना ऐसे धक्के देने पड़ने हैं बैठ के। ये देखें, चल ही नहीं रही। ये आ रही है। अब इसको सही कहा खड़ी करते हैं, बाद में निकालते हैं बाहर। तो गिर गया। स्टैंड पर लगाते हैं। गंदी भी बहुत हुई पड़ी, इसको ना एक साथ ठीक करवा के अच्छे से साफ भी करेंगे। कितनी गंदी भी पड़ी है। तो वो कुछ नहीं चल रहा, बाहर देखते हैं क्या सीन चल रहा है। ठीक है, अभी शाम है, शाम का टाइम है तो सही है ना मौसम। लाइट बंद कर लो। अभी बाहर तो देख लो मौसम। धूप वहाँ है, यहाँ है नहीं धूप हमारी दिल्ली में। तो वही बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, सुन ले पीछे शोर। हमारे कबूतर अस्सलाम वालेकुम। हेलो भाईजान। ये कल भी तू इग्नोर के साथ क्यों कर रहे दोबारा यार? बहुत बेइज्जती करवा रहे हो। इग्नोर कर देते हैं सुबह टाइम ना, कोई 1-2 बजे का टाइम होता है, जब है ना इधर हम खोल के इधर खड़े रहते हैं। ये फिर आगे पीछे घूमते रहते हैं, बाद में अंदर कर देते हैं इन्हें। आ करके बाहर निकलना पड़ता है इन्हें। तो आगे निकलता है कि पास चल दो, डर के अंदर भाग जाते हैं। ये इनका चलता है। शोर सुना है इनका? जैसे पता नहीं बाबा राजन भी इतना शोर ना करता हो जितना इनका शोर नजर आता है। यार छोटे बहन भाई में बड़ा शोर है, इसलिए मैं अलग कमरे में आके करता हूँ। फिर बाहर भी बड़ा शोर हो रहा है। तो देखते हैं, जो सीन होगा आपको सब शेयर करूँगा आगे आके। तो गाइज अभी ये सीन है कि मैं चल रहा साइकिल ठीक करवाने। तो साइकिल ठीक हो गई है। तो मैं अभी आया था 8:30 पे आए थे, मामू के साथ गया था। खाना शाना खा के भी 9:30 हो रहे हैं। तो मैं कहा चलो अभी आप लोगों को दिखा दें। ये साइकिल थी, मैंने ना अभी इसके गियर को भी ऐसे कवर कर दिया कि छेड़ ना पाए, क्यों गया। और इसका मसला ये निकला था उसे ना, ये गियर है ना, ये गाड़ी गियर ये हो गए थे ख़राब। बैकवर्ड घुमाने से, उल्टा घुमाने से इसको वो क्या हो गया। इसको अगर उल्टा घुमाएंगे ना ख़राब हो जाएगा। और अगर इसमें पानी जाए तो वो भी ख़राब हो जाएगा। अगर आप लोगों ने लेनी है, अगर ली हुई है तो ये ध्यान ज़रूर रखें। और जब आप लोग जैसे कि साइकिलिंग कर रहे हैं ना, अगर आपका अगला गियर लगा हुआ है, ठीक हो गया, आप सबसे पहले पिछले को सबसे नीचे करें। जैसे आपकी साइकिल चल रही है, ओके हो गया, तो आप सबसे पहले नीचे गियर करने, यहाँ तक गियर करने,
यहाँ तक ओके हो गया। फिर जाके आपने अगला गियर चेंज करना है, वैसे गियर नहीं चेंज, अगला कर लिया चेंज। फिर आप चाहे इसको अपने जहाँ पे भी एडजस्ट करना है गियर वहाँ कर सकते हैं। ये चीज़ ज़रूर ख्याल रखनी वरना आपका गियर ज़ाया होना है। तो ये देखेंगे, आपको दिखाता हूँ क्या सूरत हाल थी उल्टा ओनली बैकवर्ड घुमाने से। क्या गियर को क्या हो गया गियर को, मैं फंस गया। देखें पिन्ने फंस गई हैं बीच में ऐसी। अब निकल आई। ये जैसे ना ये मेरा गियर है, ये इसकी कॉस्ट 1000 रुपीज़ है। तो ये मेड इन चाइना, ये पूरा चेंज हुआ है। देखें ये होती है चीज़ें, ये है इसकी जैसे ना इसके अंदर लगी होती हैं। तो क्या देखिए क्या इसकी कंडीशन बन गई है। ये अगर हम इसको देखें ना इसके अंदर होती हैं ऐसे करके, जो पूरी ज़ाया हो गया ये पीस ना। देखें करके खाओ ना, देखें ये वाली पूरे ना टीथ टेढ़े हो गए हैं सारे, और साथ में रगड़ भी हो गए हैं। देखें तो ये इसकी कॉस्ट जो से ना 1000 रुपीज़ है, 1000 रुपये। तो बस ये पूरा ज़ाया पड़ गया। एक छोटी सी गलती की वजह से आपका पूरा पड़ सकता है। अगर आप गियर साइकिल चलाते हैं तो इन चीज़ों का ध्यान ज़रूर रखें। तो फिर ये ठीक करवाया, पूरा गियर ही चेंज हुआ है। साथ ही और कोई काम करवाने वाला था नहीं, बस ये करवाया और अगर गियर ओपन करवाए हैं बस। ये बाद में मेरे घर ला के छोटे भाई से बचाने के लिए गियर को भी ऐसे लॉक कर दिया, पिछले टायर को भी लॉक कर दिया, इधर से भी लॉक कर दिया कि बैकवर्ड जाए ही ना, जितना मर्जी जोर लगा लें। तो बस यही सेफ्टी बनाई है वाला गियर का, क्योंकि इसकी कोई गारंटी नहीं होती। ये चाइना की चीज़ है, इसका कुछ पता नहीं। बस तो फिर आज को लोग यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करता हूँ सब लोग अच्छा लगा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं तब के लिए नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।